क्या आपको पता है कि जब हम लोग फिंगर्स को बेंड करते हैं तो साउंड क्यों आता है? कुछ लोगों को लगता है कि ऐसे करने से हड्डियां टूट जाएगी, लेकिन ये सच नहीं है। हमारे जॉइंट्स में एक लुब्रिकेंट होता है जिससे सिनोवियल फ्लूइड कहा जाता है, जिसमें गैस होता है, और जब आप अपनी उंगलियों को स्प्रेड या बेंड करते हो आपका जॉइंट्स अलग हो जाता है, जिससे नेगेटिव प्रेशर पैदा होता है, और ये प्रेशर तेजी से छोटी छोटी गैस के बुलबुले बन जाता है जो फट जाता है और घुल जाता है, और इस प्रोसेस से चटकने की आवाज आती है।